हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग। तो आज संडे तो मैं बाहरी छु कि बुली जावार लगी देवगढ़ साइड। तो आम जाऊँ बुली आउ किन के जाऊँ किन किन वाटरफॉल जाऊँ केन्ता जगह जाऊँ सब देख फिलहाल आम जीवार लगी रेडी तक जान संगे आउ जाकि देखु आम किन किन की जाऊँ किने बुलाबुली करूँ केन्ता जगह मैंने जाऊँ जे ना कि बिल्कुल। तो फिलहाल आम अधा दूर पहुँचल न जाऊँ आगे। तो फिलहाल आम पहुँची गलु बहुत के आई लव बहुत नहीं वो आई लव बहुत लेखा है बोलছে ऑलवेज आई लव बलांगीर। तो आम पहुँची गलु महानदी सेतु ये बहुत महानदी ब्रिज है। तो फिलहाल आम जंगल भीतर के भल लगा देखवार जंगल तो पूरा जंगल कितने बड़ बड़ गछ मन अच्छे। पहुँची गलु आईन गोटे मैरिज पार्टी आम अटेंड करवा तो आसीचु आम इनके जलप्रपात।
काफी काफी भीड़ अच्छे आज संडे तो दिल्ली आउ भीड़ अच्छे पूरा आउ ऊपर के जाऊँ आ वाटरफॉल देखो प्रधान पार्ट वाटरफॉल काफी बड़ अच्छे पूरा हाइट आईटा वाटरफॉल पूरा ऊपर पानी आसছে যে সুন্দর লাগছে ভিউজ পুরা हाँ वाओ मजा आलो एंजॉय कलु आउ बिल्कुल बाहर में मजा मजा भल लागला भल जगह आसिकी देखबार कथा तो फिलहाल आम वाटरफॉल मजा लु आउ तलके उतरुछु भल वाटरफॉल रे बेसी पानी नहीं आवार कम कम पानी आछे बाकी भल लागला नहीं हो बिल्कुल बाकी भीड़ काफी ऊंची बाकी भीड़ ही भीड़ अच्छा बुझी बुझा सब बुझे एते साउंड बहुत भीड़ अच्छा बुलाबुली करके वाटरफॉल मजा लेके बाहर घाटीटा से घाटी रे आमे अछु इनकर पूरा तो फिलहाल आमे बहुत पहुँचलु आ बहुत रेडी खाना पीना करबो बहुत रो देवाशीष रेस्टोरेंट जने कि मस्त खाना लागसी बहुत टेस्टी बहुत बलासी तो इने खाना पीना करबो आ फिर बलांगीर बाहर में तो आमे मगेतनु क्रिस्पी कॉर्न तो हमर क्रिस्पी कॉर्न आइ गला बहुत बहुत टेस्ट आसी क्रिस्पी कॉर्न जय भी इनके आसले ट्राई करबे आ मगेतनु आमे मशरूम कढ़ाई आओ नान मस्त टेस्टी खाना बहुत जल्दी आसला खाना
ଖାଇକିରି ଖାନାର ମଜା ନଉ ତ ଖାନା ପିନା ଆମେ ମସ୍ତ କରିକି ଖାଲୁ वो तो होटल जवासी सही है लेकिन बाहर आके ना ठंड बहुत है भाई सीरियसली बहुत ठंडा है बाहर बहुत ठंडा लगता है राइट घर के जब से बोलाइन केतले पहुंचू ओ फाइनली ठंडा ठंडा रे वाह बिल्कुल एक्चुअली कहना कि आम जल्दी आसमु बोली भाभी कि नहीं जींस वाला जैकेट अब जन ठंडा बाहर है बाप रे चिल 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 लेदर जैकेट नहीं है ना राइडिंग करवाटा बहुत मुश्किल ठंडा है स्पेशली ଆଉ ଟାଇମ୍ ହେଲା 9:30 ଆଉ ଆମେ ଘର ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ସही ସଲାମତ ଭଲସେ ତ ଖାଲି ଥଣ୍ଡା ଖାଲି ଜୋର ଲାଗୁଥିଲା ତ କାଣା କହୁଥିଲି କି ଭଲ ଲାଗଲା ଯଦି ଲାଇକ୍ ଟେ କମେଣ୍ଟ କରିପାରିବ ତ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ ଅଛନ୍ ତ सब्सक्राइब करून और बेल आइकन कर दी बजे दो थैंक यू फॉर वाचिंग गाइस बाय